बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। माशाअल्लाह छाबड़ी गोट फार्म लाहौर टॉप गोट फार्मिंग के हवाले से चलो गोट फार्मिंग सीखें और सिखाएं। तो आज 7 जुलाई है, 7 जुलाई 2025। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। ये आज मैं फिर वीडियो बना रहा हूँ। गाहे मैं अपनी वीडियो बनाता हूँ जो मेरा मकसद होता है कि मैं जो गोट फार्मिंग कर रहा हूँ इसको दिखाने से, मेरी वीडियो दिखाने से अगर आप ये वीडियोस देखते हैं तो आपको ये पता चलेगा कि गोट फार्मिंग में क्या मसले मसाइल आते हैं और उनको किस तरह हैंडल करना है। तो उसी हवाले से यानी कि नफ़ा भी होता है, नुकसान भी होता है। तो मैं ये मेरी वीडियो शेयर करने का मकसद ये है कि मैं तो खर्चा करके जानवर ख़रीद के उनका भूसा, मूंगी का भूसा, लूसन ख़रीद के वंडा कैसे डालना है, क्या डाल रहा हूँ मैं, किस तरह का डाल रहा हूँ, तो वो सारा शेयर करता हूँ। या इनको संभालने के लिहाज से, जैसे कि अभी देखें ये पायलट जो है ना बेतरतीब पड़े हुए हैं, ये भी एक प्रॉब्लम आई थी हमें, तो वो भी फेस की कैसे की हमने, तो वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। तो उससे फ़ायदा ये होता है कि मैं तो पिछले 3-3.5 साल से या 4 साल से, ओए बाज आ जा शेरू, तो मुझे टकरे मार रहा है। ये देखें जी, ये खेलें कर रहा है मेरे साथ। तो मैं तो ये खर्चा करके अपने आप को यानी कि मैं तजर्बा हासिल कर रहा हूँ ना। तो आप बग़ैर ख़र्चा किए थ्योरिकली वीडियोस देख के आप उस तजर्बे में शरीक हो सकते हैं। ठीक है। तो अभी चूँकि जुलाई के महीने में बरसात का मौसम होता है, ठीक है, हमें बीमारी या जानवरों को आती है, तब भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। या कोई नुस्खा हम देते हैं तो वो भी मैं शेयर करता हूँ। तो उससे आप लोगों को थ्योरिकली तजर्बा होता है, तो वो फ़ायदेमंद चीज़ है। यानी कि उसमें आपको बग़ैर कुछ लगाए फ़ायदा होता है। तो अभी मैं जो आपसे तजर्बा शेयर करने लगा हूँ वो ये है कि ये देखिए, पिछले दिनों हमने, क्योंकि हमारे पास एक ही कमरा था, तो पिछले दिनों हमने ये वाली इधर फाइबर शीट लगाई थी। ये देखिए मेरे पास छोटी छोटी 3 गार्डरियाँ पड़ी थी। ये देखिए, एक ये है, दूसरी ये है और तीसरी वो है। ठीक है। तो मैंने ना 3 गार्डरियाँ ये डाल, मेरे पास अपनी पड़ी हुई थी पुरानी में, किसी न किसी, क्योंकि मेरा कंस्ट्रक्शन का काम है तो कहीं ना कहीं से बची, तो वो मैंने इधर लगाई। ऊपर अब गैप ज़्यादा था तो फिर मैंने लकड़ी की फटियाँ ली और फटियाँ लगवा ली मुलाजम से। तो ये बड़ा प्यारा शेड बन गया। ये आगे हमने चादरें लगा दी टेप पर, क्योंकि उस शेड से ये हुआ कि पानी सारा वो इन टोकरी में पड़ता था। ये शेरू अजी ये मेरा अभी मेरे साथ खेल रहा था, अभी खाना शुरू हो गया। उसने कहा कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, तो ये अपने बाप के साथ खा रहा है। ये जुम्मन का ही बेटा है। इसकी माँ बड़ी प्यारी पट थी, मैंने कोई 5 माह की ख़रीदी थी, 5 माह की होगी या 6 माह की होगी। वो क्रॉस हो गई इसी जुम्मन से, पता नहीं लगा। तो माशाल्लाह बड़ा प्यारा बच्चा दिया इसने। इसका वज़न था 6.25 किलो पैदाइश के वक्त, पहले दिन। तो मैंने ये सोचा कि इसको पालते हैं, जुम्मन का हाइट भी अच्छी है, तो ये बकरा अच्छा बनेगा। तो अल्लाह ताला इसको इसकी लंबी ज़िंदगी करे और हमारे मकसद पूरा, अल्लाह ताला हमारा मकसद भी पूरा करे। आमीन या रब्बल आलमीन। तो हम मौजू की तरफ आते हैं। दूसरा आज प्रॉब्लम ये है कि हमने, जैसा कि ये देखें चादरें डाली हुई हैं ना, तो चादरें पुरानी थी
उसमें लीकेज आती थी। अभी ये देखें, ये बकरियों के नीचे कीचड़ है, ये फटे रख के हमने गुजारा किया। अभी इस चादर ये उधर क्योंकि कैंची पड़ी हुई है तो इधर भी मैंने छत नहीं डलवानी है कि जहाँ जानवर हों वहाँ बारिश का। बाबू पहले पहले पुत्र ऐना च पा ना, और देखना वो बकरी लड़ाकी वो खान नहीं देंदी किसी और नूं अभी पर, तो कुछ उधर तो कुछ उधर खा लेंगी। ये सुबह का टाइम है तो 8:30 का। हम मूंगी का भूसा डालते हैं, शाम को हम बंटा डालते हैं, गंदम खल का। हाँ, गंदम और खल का। तो अच्छा, ड्राई अभी देखें जैसे बरसात का महीना है, तो बरसात के महीने में अगर आपके पास खुश्क चारा मौजूद है तो बरसात के मौसम में चारा बाज़ार से भी जो मिलता है ना, मकई या बाजरा, वो बकरियां इतने शौक से नहीं खाती। पत्ते पत्ते तो खा लेती हैं, लेकिन उसके जो तने होते हैं ना वो बहुत मोटे होते हैं, वो बकरियां नहीं खाती। और पा दे, एक बारी फुल पा दे कि शाम तक जड़ा ना तो मैं बात कर रहा था कि वो बाहर क्यों सुटना पिया आदम पुत्र। ओ आदम सुनता ही घट है बेतरा है। आदम मैं बाहर क्यों सुटना पिया। तो मौजू के मुताबिक हाँ ये भी पा दे थोड़े। हर जगह ते होएगा ना, तो कितों ना कितों खाते रहने। ए पठ है इत्थे कि बकरी है बकरा है? ये बकरी है तो बकरा साडा काला कित्थे गया? वो अंदर है। ओ माशाल्लाह, वो भी एक पठ अंदर काली। अच्छा वो काला लीला कितने गया? ए तो पठ है। एक दो तीन दो लीला। चलें जी ऊपर देखते हैं, ऊपर तो नहीं है। ये है वो माँ के साथ, मैं ढूंढ रहा हूँ इसको। ये हमारी ये धुंधी पट है, अभी क्रॉस नहीं कराई ना इसमें। और एक वो काली बकरी है, क्रॉस तो हमने कराई है। ये आ गई। तो यहाँ देखिए, यहाँ हमने प्रॉपर इंतज़ाम किया हुआ था, पंखा भी लगा हुआ है, वो पीछे भी खिड़की है, वो भी एक रोशनदान है, ऊपर से भी गैप है, इधर भी सुराख है, इधर हवा ठंडी पड़ती है। और यहाँ से भी हवा बड़ी प्यारी है, अभी मैं खड़ा हूँ ना तो यहाँ से भी बड़ी प्यारी हवा आ रही है। तो वेंटिलेशन के हवाले से हमारा जो फार्म है ना तीसरी मंजिल पे है, तो पीछे ओए जानवर खुश रहते हैं। अभी एक पक्का इधर लगाना है, ये इधर ना बल्ब के ऊपर था, हम पक्का लगाएंगे, इधर भी हवा रहे। तो
कम बैक टू द पॉइंट कि हूँ कितने पाने नहीं हूँ वाधू हो गया था। बकरे को और डाल दिया गया। बकरा बीच में से क्या ढूंढता है ये नहीं पता। यार पठन भी अंदर कर। चल चल तो ये माशाल्लाह जी 1 2 3 पट्ठे हैं इसमें और बाकी जो है ना बकरे हैं अगली कुर्बानी में देंगे। वो एक पट्ठ हो थले क्यों बैठी? अभी ना बाबू जो है ये आज़म जो है ना, आज़म है बाबा जी का बेटा। आज़म सुना अज दिहाड़ी ते नहीं गया ते बाबा किथे गया? तो तेरी ड्यूटी लाई तो फिर सफाई करके किथे जाए? इधर मुंह करना शर्म आंदी है? हाँ सफाई सुफाई करके कम करके बकरियां दा फिर किथे जाएगा? फिर दफ्तर ते तो दफ्तर की सफाई करसा फिर आज फिर बकरियां बन नहीं फिर मेरे लिए छुट्टी पर घरों आई बच्चा कचुकर लाए कोई नहीं वो इन्ना ही काम होंगे बाबे का। बाकी आके गप्पा शप्पा मारदा है उन्होंने नैट मोबाइल तुसी लै दिता है और टिकटॉक देखता रहता दिहाड़ी। तो ए जरा सफाई सफाई कर लै फिर ना तेनों देने आ बाहरों भी सफाई कर। वो पिछे कचरा जड़ा नहीं पिया दा वो खुरली दे पिछे वो चुक लिया उतों तोड़े च पा के ना हाँ सारी सफाई कर दे। तो फिर इन्हों ना मैं वो लैके आया दही दे विच मिर्चां पा के ना इन्हों दा मसाला वो है बकरियां नूं देना गब्बर नूं। ते ओ देखना वो बकरा क्यों खड़ा है वो परे एक वो थले क्यों बड़ी उन्होंने देखना चेक करना। ठीक है तो सफाई कर ला फिर करने फिर इन्होंने देखना। अभी देखें ये जो बकरा है ना ये अंदर था बकरियों के और बिल्कुल अलहदा खड़ा था। इसको बाहर निकाला है तो ये खाना शुरू हो गया। तो इट मीन के अंदर किसी के डर में था खौफ में था जिस वजह से ये खा नहीं रहा था। अब ढूंढ रहा है खाने को तो इसका मतलब है उधर खौफजदा हुआ था। तो ये चीज़ों का भी ख्याल रखना पड़ता है कि जानवर अगर एक जगह पे खड़ा है खा नहीं रहा तो उसको देखना पड़ता है कि क्या मसला है। कहीं कोई बीमार शमार तो नहीं है तो या कहीं किसी और मसले का। अभी ये तब मुझे दोनों तरह का डाउट था कि ये या तो बीमार है तो अभी इसको बाहर निकाला है। तो हालांकि बड़ी बकरियों के साथ खाना शुरू हो गया क्योंकि उसे पता है कि वो बकरियां अंदर हैं। जानवरों में कॉमन सेंस होती है वो कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है तो इंसान का को जितनी अल्लाह ने सोच दी है उतनी जानवर को तो नहीं दी हुई लेकिन फिर भी जानवर जो है ना वो फिर भी जानवर जो है ना वो समझ रखता है कि मेरे लिए नुकसान ख़ासकर वो डर खौफ खाने की भूख का ख्याल। ये देखें ना अभी इधर से तो लड़के खा रहे हैं उसे ये सेंस है कि वो अंदर वाली बकरियां बाहर नहीं आ सकती। तो ये हमारा शेरू और ये हमारा कारू ये मस्तियाँ कर रहे हैं। ये हमारे घर की ब्रीड है। ये 12 जानवर पैदा हुए थे बच्चे जिनमें से सारे मैंने सेल कर दिए। वो अलहदा बात है कि मेरी गलती थी लेकिन ये 2 बचाए थे। ये एक अल्लाह की रज़ा के लिए रखा है फार्म का सदका खैरात ताला और वो जो लाल है वो हम ब्रीडर बनाएंगे। अल्लाह ताला इन दोनों की ज़िंदगी लंबी करे उतनी करे कि हम इसको हर तरह आ गया मेरे पास। ये देखें मेरे सर लागियाँ करता है। ये काला भी पहले कपड़े बहुत खाता था अब कपड़े खाना छोड़ दिए इसने माशाल्लाह का अच्छा निकालते हैं दोनों। तो काफ़ी लंबी हो गई वीडियो
आज के लिए इतनी तारफ़। अल्लाह ताला हम सबको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने को तौफीक अता फरमाए।